क्या आप सबको पता है कि हमारे शहर में खुली एक नई शोरूम गाइस। मैं जा रहा हूँ एक नई गाड़ी खरीदने। मैं टीवी देख रहा था बैठ के, तभी हम लोग मेरे को याद आया कि मुझे जाना भाई। क्या ये क्या पक रहे हो? हाँ, आज लोग तो यही सोच रहे होंगे कि मैं बच कैसे गया वहाँ से, कूदा था बालकनी से। जानता हूँ आप लोग बहुत ज्यादा सोचते हो भाई। आप जो सामने चाचा देख रहे हो, इनसे करने वाले हम रेस गाइस। क्यों चाचा यूनी क्या आपके पास? देखो हम शोरूम पहुंच गए हैं गाइस। मैं आपको गाड़ी दूसरी वीडियो में दिखाऊंगा क्योंकि हमारे पीछे चाचा पड़ चुका है गाइस। अरे बाबा